तो ये झाड़ू से ना मारो। थैंक यू। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। चाची यहाँ पे पास सकता हूँ? नहीं। बहुत जोर से मतलब गैस हुआ है तो मेरा। तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे, देख। पास सकता हूँ चाची, गैस हुआ है गैस। 5 टाका वागा केरा हो देगा। चाची यहाँ पे गंदा लगा है, थोड़ा पोंछ दीजिए ना। तो ये झाड़ू से ना मारो। तो ये झाड़ू से ना मारो। तो ये झाड़ू से ना मारो। ओह नो। गंदा लगा हुआ है। गंदा लगा हुआ है, हाथ में चोट लगा है तो तू अच्छी से बच्चा नहीं है तो इसलिए इसे बात पोंछ दीजिए ना। है। भैया यहाँ पे हम पास सकते हैं, बहुत ज्यादा गैस हुआ है। छी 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 छी। आंटी थोड़ा पोंछ दीजिए ना, गंदा लगा हुआ है, हाथ में चोट है तो। ये रुमाल से पोंछ दीजिए ना। क्या सोच है रे तेरी। क्यों हिला डाला ना। पोंछ दीजिए ना अच्छे से आंटी, उठा लो। गैस हुआ ना आंटी मुझे, यहाँ पे पास सकता हूँ आंटी मैं? बाहर से आया हूँ तो मैं यहाँ पे नहीं पास सकता हूँ, मुझे उधर से भैया भेजा, यहीं पे जाके पा दो बोलो। हम लोग का माया आ गया। बोल दो ना। मरी जाऊंगा भगवान। से कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पे। लास्ट बार क्यों? भगवान। माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ को अम्मा बहन पे आ जाऊंगा, मैं इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। हेलो हेलो, वो पोंछ दो ना, गंदा लगा हुआ है, हाथ में चोट लगा हुआ है तो। पोंछ दीजिए ना यहाँ पे अच्छा से। आयो रे माँ। हेलो भैया, यहाँ पे पास सकता हूँ? हाँ पास सकता हूँ ना, बहुत जोर से लगा है। एक सेकंड पोंछ दो ना, पीछे कुछ लगा हुआ है। इसको पकड़ो ना, पोंछ दो ना, पीछे कुछ लगा हुआ है। नो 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 नो। मैं पूरा पोंछ दूँ, यहाँ पे गंदा लगा हुआ है तो मेरा हाथ में चोट है। भैया पोंछ दीजिए ना थोड़ा, यहाँ पे गंदा लगा हुआ है तो। गंदा लगा है तो पोंछ दीजिए ना थोड़ा, यहाँ पे पोंछ दीजिए ना, मेरे हाथ में चोट है तो। गंदा लगा है, गंदा ऐसे पोंछ दीजिए ना रुमाल से। हाँ भैया। मजा आया। गजब बेइज्जती।
है